हेलो एवरीवन, आपका स्वागत है मेरे चैनल पे डेंट माई पेंट। आज हमारे पास आई है क्रेटा 2019 मॉडल, जिसमें माइनर सा डेंट है। चारों दरवाज़ा को डेंट करेंगे और फिर पेंट करेंगे, तो स्टेप बाय स्टेप आपको दिखाने वाला हूँ। तो बने रहिए मेरे चैनल पे। अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर कीजिए और दोस्तों को बताइए। हमारा पता है डुरंडा, रांची, नियर हिनू पुल। अगर आपको मेरे से काम करवाना है तो आप यहाँ विज़िट कर सकते हैं।